कुछ दिन पहले मेरे एक दोस्त ने मेरे से पूछा, भाई थोड़ी जरूरत है, 11,000 रुपए पड़े आप पे? मैंने कहा भाई बिल्कुल पड़े। पता है 6 साल पहले मेरे को 11,000 कमाने के लिए 11 दिन काम करना पड़ता भाई। हमने अभी 16 बार के लिए वीडियो उठाई है, जिसको लिखने और रिकॉर्ड करने में हमें 5 घंटे से ज्यादा नहीं लगेगा भाई। 11 दिन छोड़, उन 5 घंटों में हर 15 मिनट में 50,000 से ज्यादा कमा रहे